ତୁମ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପୁଣି ଥରେ ଏହି ଓଡ଼ିଆ ଶିକ୍ଷା ଶ୍ରେଣୀକୁ ମୁଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଇତିହାସ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ, ଯାହା ବିଶିଷ୍ଟ ପ୍ରାବନ୍ଧିକ ବିଶ୍ୱନାଥ କରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଲିଖିତ ହୋଇଛି। ତୁମେ ଜାଣିଛ, ଏହା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ ଯେ ଇତିହାସ କେବଳ କିମ୍ବଦନ୍ତୀ ନୁହେଁ, କିମ୍ବା ଇତିହାସ କେତେ ରାଜାରାଜୁଡ଼ାଙ୍କର ତାଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ବଂଶାବଳୀ ମଧ୍ୟ ନୁହେଁ, କିମ୍ବା ଇତିହାସ କୌଣସି ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଗୋଷ୍ଠୀର ଗୋଟେ ଉନ୍ନତିର ଦସ୍ତାବିଜ ନୁହେଁ। ଏହା ମାନବ ସମାଜର କ୍ରମୋନ୍ନତିର ଏକ ବିସ୍ତୃତ ବିବରଣୀ। ତେଣୁ ପ୍ରତିଭାଶାଳୀ ପଣ୍ଡିତମାନେ ଏ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅକ୍ଲାନ୍ତ ପରିଶ୍ରମ କରି ସେମାନେ ଇତିହାସର କଥାବସ୍ତୁ ସଂଗ୍ରହ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଇତିହାସକୁ ସତ୍ୟ ଭାବରେ ଉପସ୍ଥାପିତ କରୁଛନ୍ତି। ଇତିହାସ ମିଥ୍ୟା ଉପରେ ଆଧାରିତ ନୁହେଁ, ଯାହା ପ୍ରାବନ୍ଧିକ ସ୍ପଷ୍ଟ କରିଛନ୍ତି। ଆମେ ଏବେ ଶିବବଦରେ ଆଲୋଚନା କରିବା, ଆଉ ଟିକିଏ ଅଧିକ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଉନ୍ନତି ଆଦର୍ଶର ଅନୁସରଣ କରିବା ମନୁଷ୍ୟର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ। ମୁଁ ଏକଥା ମଧ୍ୟ କହିଥିଲି ଯେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମନୁଷ୍ୟ ଚାହେଁ ଉନ୍ନତି କରିବାକୁ, କେହି ଅବନତି କରିବାକୁ ଚାହେଁ ନାହିଁ। କ୍ରମଶଃ ଉନ୍ନତି କରିବ ଏବଂ ଯେତିକି ଯେତିକି ଅଗ୍ରସର ହେବ, ସେତିକି ଯେତିକି ଆଦର୍ଶ ସିଏ ଅଧିକ ଉଚ୍ଚତର ଆଦର୍ଶର ଅଧିକାରୀ ହେବ, ସେ ତାର ଉପଲବ୍ଧି ସେତେ ବ୍ୟାପକ ହେବ। ମନୁଷ୍ୟ ଯେତିକି ଅଗ୍ରସର ହେବ, ଆଦର୍ଶ ସେତିକି ଉନ୍ନତର ଆକାର ଧାରଣ କରି ତାହାର ସମ୍ମୁଖରେ ଉପସ୍ଥିତ ହେବ, ସମସ୍ତ ବିଷୟ ଦେଖାଯାଏ। ଆଦର୍ଶର ତୁଳନାରେ ମନୁଷ୍ୟର ଲବ୍ଧ ଉନ୍ନତି ଅତି ଅକିଞ୍ଚିତକର, ଅର୍ଥାତ୍ ପ୍ରାଥମିକ ହୀନାବସ୍ଥା ସଙ୍ଗେ ତାହା କେତେ ପ୍ରଭାବିତ। ତୁମେ ଚିନ୍ତା କର, ଯେତେବେଳେ ମଣିଷ ବଣ ଜଙ୍ଗଲରେ ରହୁଥିଲା, ପ୍ରାଥମିକ ଅବସ୍ଥାରେ ଥିଲା, ସଭ୍ୟତାର ବିଶେଷ ଅଗ୍ରଗତି ହୋଇନଥିଲା, ସେହି ସମୟର କଥାକୁ ତୁମେ ମନେ ପକାଅ। ସେତେବେଳର ଅବସ୍ଥା ଏବଂ ବର୍ତ୍ତମାନର ଅବସ୍ଥା ମଧ୍ୟରେ କେତେ ଆକାଶ ପାତାଳ ପଡ଼େ। 10 ବର୍ଷ ତଳକୁ ଯଦି ତୁମେ ଚିନ୍ତା କରିବ, ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ସବୁ ଛୋଟ ଛୋଟ ପିଲା ଥିଲ, ସେ ସମୟର ମଣିଷର ସ୍ଥିତି ଯାହା ଥିଲା, ସାମାଜିକ ସ୍ଥିତି ଯାହା ଥିଲା, ସଭ୍ୟତାର ଯେଉଁ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ପହଞ୍ଚିଥିଲା, ଏବେ ବେଶ ଅଗ୍ରଗତି କରିଛି। ଏବେ ଆମେ ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ତି ଆମେ ସମସ୍ତେ ସ୍ମାର୍ଟ ଯୁଗରେ ପହଞ୍ଚିଲେଣି, 4G ରୁ 5G ଆଡ଼କୁ ଆମେ ଅତିକ୍ରମ କଲେଣି। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଅତିକ୍ରମର ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ବିବରଣୀକୁ ଲିପିବଦ୍ଧ କରି ରଖିବା, ଇଏ ହେଉଛି ଇତିହାସର ବିଷୟବସ୍ତୁ। ତେବେ ପ୍ରଥମ ଅବସ୍ଥାରେ ଇତିହାସ ବୋଲି ଗୋଟାଏ ବସ୍ତୁର ଅସ୍ତିତ୍ୱ ନଥିଲା କହିଲେ ଅତ୍ୟୁକ୍ତି ହେବ ନାହିଁ। ପ୍ରଥମେ ଇତିହାସ ବୋଲି ଗୋଟେ କ'ଣ, ସେସବୁ କିଛି ନଥିଲା। ଏହା ଯେ ଭାରତବାସୀମାନେ ପ୍ରାଚୀନ କାଳରେ ଇତିହାସ ଲେଖିବାକୁ ଶିକ୍ଷା କରିନଥିଲେ ତାହା ନୁହେଁ। ଭାବି ଦେଖିଲେ କୌଣସି ଜାତିର ପୂର୍ବପୁରୁଷମାନେ ଏ ଅପବାଦରୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ମୁକ୍ତି ଲାଭ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ସେ କହୁଛନ୍ତି ଏକା ଯେ ଭାରତବାସୀମାନେ ପ୍ରାଚୀନ କାଳରେ ଇତିହାସ ଲେଖିବାକୁ ଶିକ୍ଷା କରିନଥିଲେ ତାହା ନୁହେଁ, ଅନ୍ୟ ଜାତିମାନେ ମଧ୍ୟ ତଦନୁରୂପ, ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ସେମାନଙ୍କର ଇତିହାସକୁ ଲିପିବଦ୍ଧ କରିନାହାନ୍ତି। ଭାବି ଦେଖିଲେ କୌଣସି ଜାତିର ପୂର୍ବପୁରୁଷମାନେ ଏ ଅପବାଦରୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ମୁକ୍ତି ଲାଭ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ଯେ ଭାରତୀୟମାନେ ସେମାନଙ୍କର ଜାତିର ଇତିହାସକୁ ରଚନା କରିନାହାନ୍ତି ତାହା ନୁହେଁ, ଅନ୍ୟ ଯେକୌଣସି ଜାତି, ତୁମେ ମେସୋପଟାମିଆ ଜାତି କଥା କୁହ, କି ଚୀନ ମିଶର ସଭ୍ୟତା, ଚୀନ ସଭ୍ୟତା କଥା କୁହ, କି ମିଶର ସଭ୍ୟତା କଥା କୁହ, ଯେଉଁମାନେ ସେ ମଣିଷ ସମାଜ ସଭ୍ୟଠୁ ଯାହା ବିଷୟରେ ଆମେ ଅବଗତ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନେ ନିଜ ନିଜର ଇତିହାସକୁ ରଚନା କରିନାହାନ୍ତି। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜାତିର ପ୍ରାଚୀନ ଇତିହାସ କେବଳ କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ କ୍ଷମତାଶାଳୀ ବୀରପୁରୁଷଙ୍କର କଳ୍ପନା ମିଶ୍ରିତ କେତେ ବୀରପୁରୁଷ କଳ୍ପନା ମିଶ୍ରିତ ବିବରଣୀ ଛଡ଼ା ଆଉ କିଛି ନୁହେଁ। ଆମେ ଯେଉଁ ଇତିହାସ ଆମେ ପାଠ କରୁଛନ୍ତି, ଯାହା ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ତାହା କେତେକ ବୀରପୁରୁଷଙ୍କର ଇତିହାସ ନୁହେଁ ତ ଆଉ କ'ଣ। ଆମେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଗଙ୍ଗବଂଶ କଥା ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ସୂର୍ଯ୍ୟବଂଶ କଥା ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, କି ନହେଲେ ଭାରତୀୟ ଇତିହାସରେ ମୋଗଲମାନଙ୍କ ରାଜତ୍ୱ କଥା ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ବା ଆମେ ମରାଠାମାନଙ୍କର ରାଜତ୍ୱ କଥା ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ଛତ୍ରପତି ଶିବାଜୀଙ୍କ କଥା ପଢ଼ୁଛନ୍ତି, ଯାହା କିଛି ପଢ଼ୁଛନ୍ତି।
ये केवल से राजा मानकर वीरत्वर कहानी अबा पराजयर कहानी वर्णित तेब अवश्य स्वीकार करने को हेबो जे आम मानकर देश रे कल्पनार मात्रा अधिक ये सब जो रही इतिहास जहाँ पढ़ुचे से किसी कल्पनार पुट दि जा से कल्पना राशि भेद कर प्रकृत तथ्य लाभ करने साधारण मनुष्यर कार्य नुहे जो कल्पना को भेरे सब रचना करा जाए से कल्पना को भेद कर साधारण मनुष्य टीए असल सत्य को उद्घाटन करिब असल सत्य को जानिब ये कार्य साधारणतः साधारण लोक मैंने करिपारंती नाही। हिंदू जाति चिरकाल कल्पना प्रियता निमित्त ख्यात आमर अनेक कल्पना प्रसुत आमर कल्पन के कथा कह जा आमर कवि मैंने के कथा कल्पना कर कवि जे सत मिछ करी कहती कवित्व चातुरी रे मन मोहंती बोली कहगला अर्थात जो मैंने स्रष्टा जो मैंने लिखिंट से मैंने कल्पन कल्पना कालिदास तो कल्पना प्रिय थी अनेक से चिंता करके भावनारे अनेक कथा लिखिं तुम्हें पढ़ी चो जो श्वेतांग चढ़े गुहा समुद्गत नीर भेदिकवा उठे वैरा बास्तवता कौन कि कवि वर्णना करुँच कौन बास्तवता हूँ चढ़ई मैने श्वेतांग चढ़ई मैने आकाश को उड़ूँ कि कवि कौन ना ना ता नुह ऐरावत हस्ती से आकाश को उड़ूँ या कौन संभव कथा ना तो एमती आम काव्य मानक आम साहित्य सृष्टि मानक कल्पना प्रवणता रही प्रबंध कौन हिंदू जाति चिरकाल कल्पना प्रियता निमित्त ख्यात सकल विषय ये कल्पनार चरम सीमा उपस्थित न हो छाड़ना केते कल्पना केते कल्पना भितर मनीष जीवन हिंदू मानक जीवन बीती आम मान देश में प्राचीन चिकित्सा शास्त्र जपरी रसिकता भावुकता अलंकार और आड़म्बर समावेश देखा जाए अन्य देशर काव्य नाटक आदि देखा जाए ना तुमको कहती कालिदास मेघदूतम लिखले जक्ष को चिठी लिखुची एवं कहुची जक्ष चिठी लिखुची तार विरही प्रेमिका निकट को से चिठी नवापी मेघ को अनुरोध करमें समस्त तो विज्ञान छात्र कह तो मेघ कौन गोटे जीवंत वस्तु ना सी जड़े डाकवाला ना सी कौन जी चिठी नहीं जीव अवश्य एवं तुम मैंने कहीपार आम चिठी तो ये ह्वाट्सअप मध्यम जापार विभिन्न मल्टीमीडिया मध्यम जो मीडिया मध्यम जापार तेनाली हूँ तो सेमती व्यवस्था थपे ना से व्यवस्था नाला कि कवि कल्पनारे कथा कर तेणु से जहाँ प्राचीन काल में यही प्रकार कल्पना मिश्रित बरणी छड़ा आम मान विशुद्ध इतिहास बोली कौन सी वस्तु आम पाईना प्रबंधिक इतिहास मतामत कहते विशुद्ध इतिहास जो थे कल्पना बोली किसी नीर जो थे केवल सत्य थी से भाई इतिहास कौन प्राचीन जुगरे आम पाईपर ना केउठारे बावरणी मान इतिहास आख्या प्राप्ति होई केउठारे काव्य नाटक पुराण इत्यादि अलंकार धारण आमे जो महाभारत रामायण इत्यादि पढ़ुचे से सब केतक इतिहास बोली कहते कारण से गुड़िकर स्थित एवं अच्छी से अयोध्या नगरी अच्छी लंका कटक अच्छी हिमालय पर्वत अच्छी विशालकरणी गच अच्छी तेणु एत कौन यहाँ जेहेतु विभिन्न स्थान सहित संपर्कित तार प्रमाण एवं मिलूँ तेणु यह इतिहास आते कौन ना ना ये इतिहास हो न पारे यह हूँ साहित्यर कथावस्तु पुराणर कथावस्तु तेरे एसब भारतीय मान काव्य नाटक पुराण इत्यादि आकार धारण कर प्रकृत पक्षे प्राचीन कालर इतिहास भिन्न भिन्न जुगर साहित्य मध्य अंतनिविष्ट रही एटी प्राबंधिक कहते
जे आमर जो प्राचीन काल इतिहास ये इतिहास आम साहित्य मानकरे लुची छपी रही अंतनिविष्ट अर्थात भितरे निविष्ट भाव रही संश्लिष्ट हो रही प्राचीन धर्मशास्त्र पर्यंत ऐतिहासिक सत्यरे परिपूर्ण प्राचीन धर्मशास्त्र पर्यंत ऐतिहासिक सत्यरे परिपूर्ण प्राचीन जो धर्मशास्त्र तुम्हें तो धर्मशास्त्र पाठ करना हो जो मैंने संस्कृत रे विशेष विद्या अर्जन करुछंती ज्योतिष शास्त्र धर्मशास्त्र अर्थशास्त्र संस्कृत रे से पाठ करती व्याकरण मध्य पढ़ती से प्राचीन धर्मशास्त्र पर्यंत ऐतिहासिक सत्यरे परिपूर्ण पुरातन बाइबल एवं आम मानकर वेद ताहार उज्जवल प्रमाण स्वरूप बाइबल जो ख्रीस्टियन मानक धर्मग्रंथ बा आमर वेद से सब प्रमाण स्वरूप केवल ता नुहे विभिन्न भिन्न देशर भिन्न कालर मंदिर गृह खोदित मूर्ति ओ फलकादि रे सही सही देशर ओ कालर इतिहास उज्ज्वल अक्षर लिखित होइछि विभिन्न देशर विभिन्न कालर मंदिर गृह खोदित मूर्ति फलकादि रे से देशर कालर इतिहास कथा रहिछि आम जदि ऐतिहासिक विभिन्न मंदिर स्थान को भल भाव पर्यवेक्षण करवा तेब तत्कालीन समय रूपचित्र आम से दर्शन करतमान समय काव्य कविता को जब आम अवलोकन करती बर्तमान रूपचित्र चल देखा मिल तुम समस्त जाथ ये लॉकडाउन समय है सटडाउन समय है जो समय समस्ते घरे गृह भाव गृह गृह बंदी एक प्रकार बंदी भाव अवस्थान कले से ही समय जो मैंने सारस्वत स्रष्टा से मैंने जो साहित्य सृष्टि कले से लॉकडाउन रो स्थिति लॉकडाउन रो प्रभाव लॉकडाउन रो चित्र देखा मिले मिले मिलूँ तेणु प्रथम समय रो समाज रो रूपचित्र आम साहित्य देखा पाऊ से तो साहित्य को समाज दर्पण बोली कह जाए लिटरेचर इज द मिरर ऑफ सोसाइटी समस्ते कहते तेणु तत्कालीन जो मंदिर मानक चित्र सब खोदित होता जो मूर्ति खोदित होता अबा तत्कालीन समाज जो सब घटना मान घटूला से सबू तत्कालीन मंदिर गात्र मानक कि काल विभिन्न राजगृह मानक राजप्रसाद ये सब देखा मिलूला मिलू सूक्ष्म दृष्टि संपन्न पंडित माने मनीषा बल एपरी साहित्य रे नाना विभाग रु नाना प्राचीन कीर्ति खोदित मूर्ति और फलकादि ऐतिहासिक सत्य संग्रह करी प्राचीन इतिहास नामक गोटे उपादेय वस्तु आम मान पक्ष उपस्थापित कर प्राबंधिक जे जो मैंने सूक्ष्म संपन्न दृष्टि संपन्न अर्थात अत्यंत अंतर्दृष्टि संपन्न व्यक्ति जो मैंने चिंताशील व्यक्ति से मैंने यही साहित्य रु यही जो खोदित मूर्ति मानकर चित्रकलू से मैंने तत्कालीन साहित्यर से समय साहित्यर गह्वर मध्य पृष्ठा मध्य इतिहास को खोजी उन्मोचन कर इतिहास को आविष्कार कर किंतु से ही संगृहित अंश मात्र प्रकृत इतिहास नुहे बा विशेष मत स्थापन किंवा कालादी निर्णयार्थे प्रत्नतत्वविद पंडित मानक मध्य तुम संग्राम समय उपस्थित हुए तार फलस्वरूप जे प्रकांड पुस्तक रचित हुए से समस्त मध्य प्रकृत इतिहास नुहे से कौन अनेक समय रे जो प्रत्नतत्वविद मानकर एवं साहित्य मान साहित्यिक मानक मध्यरे मतगत पार्थक्य जो उभय निज निज मत को सब्यस्त करने को जा प्रचंड प्रकांड पुस्तक मान रचना कर प्रकांड पुस्तक गुड़िक जे इतिहास ता नपारे प्रकृत इतिहास से समय पश्चात देश रे समय पश्चभागे इतिहास लुचि रही था चिंताशील पाठक माने
ता पाठ करिया को समर्थ हुंती। जो पाठक माने टिके चिंताशील चिंता करिवार प्रवृत्ति जो मानकर अछि, जो माने अंतर्दृष्टि संपन्न सूक्ष्म दृष्टि संपन्न सूक्ष्म चिंता करंती, से माने साहित्यर गंडी मध्यरु इतिहासर मूल तत्व को खोजि बाहर करंती। समयर मुख सामुकारु इतिहासर मुक्ता को से माने खोजि बाहर करी सर्वसमक्षरे परिप्रकाश करंती। तेणु पाठक माने जो माने साहित्य को अनु पाठ करुथांती, सृजनशील रचना गुड़ी को बारंबार अध्ययन करुथांती, से माने इतिहास को भल भाव उन्मोचन करी पारंती, संदर्शन करी पारंती। वर्तमान जुगर इतिहास लेखन प्रणाली स्वतंत्र एवं आदर्शर निकटवर्ती। वर्तमान जो इतिहास लेखा जाउछि सेथिरे अनेक प्रकारर तत्व तथ्य प्रणाली विनियोग करा जाउछि, मन इच्छा कौन सी जिनिष को ग्रहण करा जाऊ नहीं, अनेक परीक्षा निरीक्षा अवलोकन पर्यवेक्षण परि जहाँ निर्धारित सत्य भाव गृहीत होउछि ताहाकु ग्रहण कराउछि। एथिरे मानव जीवन सर्वविध व्यापार जोग रही, केवल राजा महाराज पुरुष बा राजनीति हे वर्तमान इतिहास नुहे। वर्तमान इतिहास केवल राजा मानकर कथा नुहे कि राजपुरुष मानकर राजनीतिर कथा मध्य नुहे। एथिरे जाति साधारण आचार व्यवहार धर्म नीति शिक्षा शिल्प वाणिज्य साहित्य विज्ञान सकल प्रकार प्रयोजनीय विषयर समावेश अच्छी। सब प्रकार ता भितरे साहित्य अच्छी, इतिहास अच्छी, धर्म अच्छी, विज्ञान अच्छी, भूगोल अच्छी, विभिन्न स्थानर महत्व कथा अच्छी, मानव जीवनर विभिन्न अनुशीलन मध्ये ता भितरे रहिछि, तार आर्थनैतिक स्थिति सामाजिक स्थिति भौगोलिक स्थिति ये सब कथा इतिहासर कथावस्तु होकर ग्रहण करा जाउछि। किंतु ताहाकु नाना परीक्षा निरीक्षा करा जाय ही करा जाउछि, कहार कथारे नुहे कि साधारण भावरे कोनसी गोटाए कथावस्तु को लोक कथा को इतिहास भावरे नुहे, बरं जहा सत्य बोली प्रत्यय होउछि प्रमाणित होउछि ताहाकु इतिहासर पदवाच्य करा जाउछि। तथापि एथिरे जाति साधारण आचार व्यवहार नीति शिक्षा शिल्प वाणिज्य साहित्य विज्ञान सकल विषय प्रयोजनीय विषय रही, और तथापि स्थूल यार राजनैतिक पद इतिहास पदवाच्य। से ही कारण कौनसी कौनसी चिंताशील पंडित साहित्य इतिहास धर्म इतिहास विज्ञान इतिहास इत्यादि नाम दे भिन्न भिन्न विभाग में क्रमिक उन्नति बरणी पूर्णतर आकार लिपिबद्ध करिया प्रयास होती। मनुष्यर ज्ञान शक्ति और समय अल्पता विषय विवेचना कले ए प्रकार चेष्टार सम्यक औचित्य बोध हुए अस्वीकार करा जाई न पारे। से कहते से ही कारण कौन से कौन चिंताशील पंडित साहित्यर इतिहास धर्मर इतिहास विज्ञानर इतिहास ये सबुर इतिहास को अलगा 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 बाहर विभाग विभक्त करी क्रमिक विवरण प्रस्तुत पूर्ण विवरण प्रस्तुत करुछंती, एवं ताहाकु सामग्रिक भाव इतिहास कथावस्तु भाव ग्रहण कराउछि। आमे इतिहास कथा पढ़ला बेलकु खाली जे राजा महाराजा के इतिहास कथा पढ़ुचे बा को राज्यर अभ्युत्थान किपर हेला पतन किपर हेला ता पढ़ुचे ता नुहे, विज्ञानर इतिहास मध्ये अछि, विज्ञानर अग्रगतिर इतिहास मध्ये रहिछि। सेमिति प्रत्येक विषय मनकर मनस्तत्व पढ़ुछन्ति पिला माने ता किपर आरंभ होला किपर तार इतिहास मध्ये पढ़ा जाउछि बा तथ्य संग्रह करा जाउछि। मनुष्यर ज्ञान शक्ति और समयर अल्पता विषय विवेचना कले ए प्रकार चेष्टार सम्यक औचित्य बोध हुए। प्रबंधक कहते ये जो चेष्टा मनुष्य करुछि विभिन्न विषय को विवाहीकरण करी तार इतिहास को उन्मोचन करा जाउछि।
लिखन कराऊ पठन कराद्वारा यह औचित्य उचित कार्य बोली प्रबंधिक स्वीकार करमें मनीष तर ज्ञान स्वल्प आयुष मध्य स्वल्प तेणु स्वल्प गोटे 70-80 वर्षर 90 वर्षर स्वल्प बयस भितर स्वल्प अभिज्ञता को नहीं यूँ क्षुद्र क्षुद्र विभाग प्रत्येक को विभाग कर तार इतिहास को संयोजित कर ठीक पदक्षेप प्रबंधिक कहते इतिहास लिखन प्रणाली संबंध में दिन कु दिन प्रकृत उन्नति साधित होती सन्देह ना मात्र प्रकृत अनिसंधित व्यक्ति से संतुष्ट रही न पारे चिरदिन मानव समाज नाना विभाग रे इतिहास अनुसंधान करिवारे प्रवृत्त रही थी आज आम जो इतिहास पढ़ुं ये इतिहास जे गोटे दिन समर फल अल्प कई दिन समर फल ता नुहे एथिपाई अनेक दिन कु दिन अनेक अनुसंधित्सु अनुसंधित्सु कहले जे जो माने अनुसंधान करती अनुसंधान करिवार इच्छा जो मानकर अच्छी से माने तांकर तीव्र असंतोष जो नूतन नूतन द्रव्य नूतन नूतन तथ्य ऐतिहासिक तथ्य उन्मोचन करिवारे समर्थ होती भितर जदि असंतोष दिव्य असंतोष बोली कहुपे ये असंतोष ही तांकु क्रमे ऐतिहासिक तथ्य प्रदान संतोष प्रदान करछे चिरदिन मानव समाज नाना विभाग में इतिहास अनुसंधान कर प्रवृत्त रही थी साहित्य शिल्प वाणिज्य धर्म नीति काव्य उपन्यास विज्ञान दर्शन समस्त ता निकट ऐतिहासिक सत्यमय अर्थात साहित्य जमी सत्य शिल्प से भाई सत्य वाणिज्य धर्म ये सबुर इतिहास सत्य नीति काव्य उपन्यास ये सबुर इतिहास अच्छे ये सब गोटे गोटे सत्यर अंश एवं ये समस्त सत्य को विषय दे एक विराट सत्य आम उन्मोचित करतीहास प्रत्येक व्यक्ति जीवन आहार परिच्छेद निकट जीवंत इतिहास प्रतिभात हुए प्रत्येक मनीषर जीवन तार आहार व्यवहार पोशाक परिच्छेद चाली चलनी भाषा ये समस्त होतीहास अंगीभूत ये समस्त को एकीभूत कले आम इतिहास विषय जापर तेणु इतिहास एक क्षुद्र परिसर नुह यह एक व्यापक परिसर एथिरे मनुष्यर मनुष्य जीवनर मनुष्य सभ्यतार सबकि स्थानित होता है तार सामाजिक जीवन व्यक्तिगत जीवन तार शिल्प वाणिज्य साहित्य इतिहास तार अर्थनैतिक स्थिति ये सब स्थान पाई तेरे ठीक अच्छे पे आज आम ये पाठ करवर्त पर्यायर पुणी आम ए बाबद आलोचना करवा तुम्हें समस्ते अति आग्रह सहित एक श्रवण कर समस्त मोर अनेक शुभेच्छा एवं धन्यवाद।